कफ सिरप ले ली है और अब बहुत नींद आ रही है, स्लीपी फील हो रहा है, ड्राउजीनेस सी हो रही है। होता है ना ऐसा आपको भी कफ सिरप लेने के बाद? मैं बताती हूँ क्यों। एक्चुअली कुछ कफ सिरप्स में होता है एक केमिकल जिसका नाम होता है डाइफेनाइल हाइड्रामीन। ये केमिकल क्या करता है, ये आपकी बॉडी में H1 रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देता है, यानी कि अब हिस्टामीन अपने रिसेप्टर्स में जाके नहीं बाइंड कर सकता और उसकी एक्टिविटी हो गई है बहुत रिड्यूस। हिस्टामीन जो है वो सिर्फ और सिर्फ एलर्जी कॉज नहीं करता, वो आपके ब्रेन में अलर्टनेस भी मेंटेन करता है। जब आप H1 रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देते हैं और हिस्टामिन की एक्टिविटी रिड्यूस हो जाती है तो आपकी अलर्टनेस कम हो जाती है, इसलिए स्लीपी फील होता है, ड्राउजीनेस होता है और अगर ज्यादा डोज ले ली तो अगले दिन हैंगओवर जैसा भी फील होता है।